हमारे दिल की बात एक बार जरूर सुन के तब मेरा वीडियो रील्स आगे बढ़ा दीजिएगा, मगर जरूर सुनिए। पहले आपको सादर प्रणाम, चैनल स्पर्श, जय माता दी। हम वीडियो रील्स माता रानी का फेमस होने के लिए नहीं बनाते हैं। श्रद्धा है, भक्ति है, माँ के लिए नाचना गाना मेरा जीवन है। मेरा क्या है, इंस्टाग्राम पे एक वीडियो पर 100, 200, 500, 1000, 5000 तक का मेरा लाइक आता था। जहाँ आज 200, 4, 5 लाइक आता है। वो कौन क्या करता है, माता रानी जाने। यूट्यूब पे मेरा 2000 सब्सक्राइबर था, जो इस नवरात्रि में 1000 सब्सक्राइबर घटा दिया गया, माता रानी जाने। और फेसबुक पेज पर जितना भी वीडियो डालते हैं वह वीडियो सब क्या कर देते हैं कि मेरा वीडियो को पब्लिक तक, आप लोग तक पहुंचने नहीं देते हैं, तो माता रानी जाने। तो हमारा श्रद्धा है, भक्ति है, माँ के लिए नाचना गाना मेरा जीवन है। हाँ, मैं सच्चा हूँ, सनातन हूँ, मैं अपनी माँ के लिए।